Hi guys, my name is Dikshita and welcome to my channel. Do you notice something different? So I got a haircut recently and I decided to switch things up a little. I wanted to, you know, change my look a little and experiment a bit. So I decided to get bangs and oh my god, they are so difficult to style. I'm still trying to get a hang of how to style them. So please excuse my hair situation in this video. Today I am back with another Myntra haul, and in this haul I have only ordered products from a specific category. So I've only bought tops and t-shirts, and here's the catch, everything that I got is for under 500 rupees. I think a budget of 500 for t-shirts and tops is pretty affordable. Or agar aap college mein hai ya fir school mein hai, or you don't want to spend a lot on your clothes, aapne ek particular budget maintain kara hai, so this video will be very helpful for you. Now when I got all these things, there was a sale going on in the website. So bahut cheeze sale ke baad 500 ke under aayi, but Myntra always has some or other kind of sale going on. So if you like this video and my new haircut, then do tell me in the comment section. Give this video a big thumbs up. Also tell me ki aapko kaun sa top sabse zyada pasand aaya ya fir aap khud kya khareedna chahenge. I'll mention all the links with all the sizes and the prices in the description bar. Please click on that red button and subscribe to my channel. Share my channel with all your friends. And now without wasting more of your time, let's just get started. Now I was pleasantly surprised by one thing that I got in all the deliveries. I got a few of my tops in these decomposable plastic. Myntra and Jabong has started this initiative of sending their things in these compostable bags. You just have to throw this with your organic waste or ye decompose jata hai. This is 100% biodegradable, so I was very happy with this. The first thing that I got is a fitted white t-shirt. This is from Moda Rapido and it's the women white solid round neck t-shirt. So this is what it looks like. It is simple white t-shirt. The fabric is very soft. Like, I'm so happy with the fitting and the fabric and everything. Got this for 408 rupees and I think this is very good. The quality is amazing. Maine isko Myntra pe dekha tha, so I didn't look very closely. और इसमें देयर आर दी स्मॉल सिल्वर स्टार्स ऑल ओवर इट, जो कि मुझे नहीं पता था कि हैं. आई थॉट दिस इज़ अ बेसिक वाइट टी शर्ट, बट देन दिस लुक्स वेरी क्यूट विद द स्मॉल स्टार्स. वो इस बेसिक टी शर्ट में एक लिटिल एक्सेंट डाल देता है एंड इट्स लुकिंग वेरी गुड. सो अगेन अ नाइस सरप्राइज. सो या आई एम वेरी हैप्पी विद दिस परचेज. दिस प्रोडक्ट इज वेरी सॉफ्ट, वेरी कम्फर्टेबल, अ परफेक्ट लेंथ, ना कि बहुत ज़्यादा क्रॉप्ड और ना कि एक टी शर्ट की तरह थोड़ा लंबा. एंड आई थिंक सिंस इट्स वेरी फिटेड, आई कैन वेरी इजली लेयर स्पेगेटी टॉप्स और यू नो स्पेगेटी ड्रेसेस ओवर इट, और वो लुक भी बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा. सो आई एम वेरी हैप्पी विद दिस प्रोडक्ट एंड आई विल डेफिनेटली रिकमेंड यू टू गेट दिस वन. नाउ नेक्स्ट आई गॉट अ फुल स्लीव टी शर्ट फ्रॉम रोडस्टर. इट्स द विमेन ग्रे मिलांज सॉलिड राउंड नेक टी शर्ट एंड दिस इज व्हाट इट लुक्स लाइक. It is of that, you know, university t-shirt, you know, varsity t-shirts kind of a vibe, जिसमें कि जो shoulder और arm part होता है which is of a different color, और जो rest of the bodice होता है वो different color का होता है. I think these are called university t-shirts or something. So yeah, again I am very happy with the quality, and then I got it for 299 rupees, which is like a cherry on top of the cake. Now this is a little loose for me. I got it in L. Now the color is very good. काफ़ी विंटर और फॉल टाइप के कलर्स हैं. ग्रे और बर्गंडी मरून दोनों बहुत ब्यूटीफुल लगते हैं साथ में भी. दीज आर वेरी यू नो कॉम्प्लीमेंट्री कलर्स. डेफिनेटली रिकमेंड यू टू गेट दिस वन. अगर आप एक सिंपल नॉर्मल टी शर्ट ढूंढ रहे हैं यू नो टू वेयर अराउंड द हाउस या फिर फॉर योर कॉलेज. नेक्स्ट आई गॉट अ लैपटॉप एंड दिस इज फ्रॉम हार्पा. इट्स द विमेन मस्टर्ड येलो प्रिंटेड लैपटॉप and this is what it looks like. It's very pretty, it's very beautiful, and this is the only thing jo ki thoda sa 500 ke upar thi. I got this for 565, but I can't, like, you can't expect a good wrap top to be under 500 jo jiski quality achhi aur wo dikh bhi acha raha hai, kyunki you will get wrap tops under 500 but unki wo thode se ajeeb se dikhta hai, because wrap tops I think need to look a certain way jisse ki wo kafi perfect lage. And I love this one. Again, the fabric is
अमेजिंग सुपर सॉफ्ट फैब्रिक और ये काफ़ी बड़े से इसमें यू नो दी सिंगी जिसको आप रैप करके बांधते हो. दिस इज़ ऑफ येलो कलर एंड येलो इज़ करेंटली माई फेवरेट. सो आई गॉट दिस एंड देन दिस हैज पोलका डॉट्स ऑल ओवर इट. देर इज़ दिस वन थिंग द नेक ऑफ दिस रन्स अ लिटिल डीपर. मतलब अगर आप इसको अपने रैप करके वो करेंगे तो ये थोड़ा सा डीप रहता है, तो आप एक सेफ्टी पिन ऐसे लगा सकते हैं या फिर यू कैन वेयर अ स्पेगेटी और समथिंग इनसाइड. इट्स कम्प्लीटली अप टू यू, या फिर यू कैन लीव इट एज इट इज़. तो अगर आपको कोई पार्टी वेयर या थोड़ा सा फैंसी इवेंट्स के लिए कोई टॉप चाहिए तो यू कैन डेफिनेटली गो फॉर दिस. वेयर दिस विद अ स्किनी जीन्स और हील्स पहनिए एंड कैरी अ स्लिंग विद यू एंड यू लुक वेरी गुड इन इट. So yeah, I'll recommend you to get this one too if you're looking for a little fancier, a nice top to wear on certain days. Now next I got another crop top from Kook N Keech. I hope that's how they pronounce it. So this is a basic white crop t-shirt with pop of girls written right here in the front. तो फ्रंट से काफ़ी मिनिमलिस्टिक है जो कि मुझे काफ़ी अच्छा लगा कि सिर्फ एक सिंगल चीज़ है. एंड देन बैम एट द बैक यू गॉट ब्लॉसम बबल्स एंड बटरकप विद टाउन्सविल रिटन राइट हियर. नाउ आई ओनली गॉट दिस बिकॉज ऑफ दिस डिटेलिंग एट द बैक. सो दिस इज अ पॉप ऑफ गर्ल्स मर्च एंड आई वॉज अ बिग बिग पॉप ऑफ गर्ल्स फैन व्हेन आई वॉज अ किड एंड आई स्टिल एम. आई एम अ लिटिल डिसअपॉइंटेड विद दिस वन. ये दिखने में बहुत ज़्यादा क्यूट है बट व्हेन आई व्हेन यू वेयर इट तो ये जो पैच है पीछे से दिस इज़ वेरी बहुत ज़्यादा मतलब ये इतना स्टिफ सा है तो ये पीछे बहुत अनकम्फर्टेबल हो जाता है पहनने में. आई गॉट दिस फॉर 350 और इसमें पॉप ऑफ गर्ल्स था इसलिए आई डिडंट रिटर्न इट. नेक्स्ट आई गॉट अ बेसिक फुल स्लीव टी शर्ट एंड आई जस्ट गॉट दिस टू वेयर इट अराउंड द हाउस एंड मे बी फॉर स्लीप टाइम. दिस इज फ्रॉम रोडस्टर एंड इट्स द मस्टर्ड सॉलिड राउंड नेक टी शर्ट. आई गॉट दिस फॉर 238 रुपीज विच इज प्राइमरली व्हाई आई गॉट इट. इट्स वेरी चीप, काफ़ी अच्छा फैब्रिक है, सॉफ्ट सा है, बहुत कंफर्टेबल रहेगा इसको पहनने में. आई गॉट दिस और इसमें लास्ट साइज एक्सेल ही बचा था व्हेन आई फाउंड इट. तो आई गॉट इट इन एक्सेल जो कि बहुत ज़्यादा लूज है बट आई थिंक इट्स गुड फॉर लाउंजिंग अराउंड द हाउस क्योंकि घर में यू लाइक टू वेयर लूज कंफर्टेबल क्लोथ. नेक्स्ट आई गॉट अ टॉप विच हैज स्पेगेटी स्ट्रैप्स एंड आई एम हाईली डिसअपॉइंटेड विद दिस वन. आई थिंक आई डेफिनेटली रिटर्न इट. दिस हैज दीज स्पेगेटी स्ट्रैप्स एंड देन दिस फ्लोरल प्रिंट ऑल ओवर इट एंड ये प्रिंट बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा था मुझे. आई थॉट आई लेयर दिस ओवर द वाइट टी शर्ट और बहुत अच्छा लगेगा बिकॉज दिस कलर विल कॉम लाइक ऑल दीज कलर्स इन इट विल गो वेरी गुड वेल विद द वाइट टी शर्ट. हेट द क्वालिटी ऑफ दिस वन. दिस इज 100% पॉलिएस्टर और दिस इज लाइक वेरी वियर्ड एंड इट स्मेल्स वेरी बैड टू. इट स्मेल्स लाइक दोज प्लास्टिक बलून्स और फिट भी बहुत अच्छा नहीं है. दिस इज़ फ्रॉम द बीच कंपनी एंड दिस वॉज फॉर 336 रुपीज़ एंड आई डोंट थिंक आई स्पेंड इवन अ सिंगल रूपी ऑन दिस. दिस इज दैट बैड एंड आई एम डेफिनेटली सेंडिंग इट बैक एंड गेटिंग माई मनी. नेक्स्ट आई गॉट अ स्ट्राइप्ड टॉप फ्रॉम हेयर एंड नाउ. इट्स द वाइट एंड ब्लैक स्ट्राइप टॉप एंड इट लुक्स लाइक दिस. मुझे टॉप काफ़ी ज़्यादा पसंद आया क्योंकि ना ये बहुत ज़्यादा बेसिक है और ना बहुत फैंसी है. तो इट्स वेरी गुड फॉर योर एवरीडे यूज़. आप कॉलेज जा रहे हैं तो आप इसको ईजिली पहन सकते हैं. दिस इज़ वाइट इन कलर विथ ब्लैक एंड ग्रे वर्टिकल स्ट्राइप्स ऑल ओवर इट एंड सिंस द स्ट्राइप्स आर वर्टिकल दे विल गिव यू अ स्लिमिंग इफेक्ट. इसमें सामने से ये तीन बटन्स हैं और फिर नीचे देयर इज दिस वेरी क्यूट टाई अप डिटेल. तो इसमें एक की होल टाइप का कटआउट है. नाउ अनदर वेरी गुड डिटेलिंग इज दीज बेल्ट स्लीव्स. बेल्ट स्लीव्स भी बहुत ज़्यादा ट्रेंड में रहती हैं और बहुत ज़्यादा क्यूट भी दिखती हैं. यू कैन ऑल्सो वेयर इट लाइक आई एम वेयरिंग इन दिस क्लिप. मैंने इसको ऐसे अंदर को फोल्ड कर लिया है तो ऐसे एक ट्राइंगुलर टाइप का कटआउट आ रहा है सामने से और वो भी काफ़ी अच्छा लग रहा है. नेक्स्ट आई गॉट अ सेट ऑफ टू टी शर्ट्स. दिस आई गॉट फॉर 524 रुपीज. सो आई थिंक लाइक इफ यू ब्रेक इट डाउन तो हर एक टी शर्ट 262 रुपीज के राउंड की पड़ जाएगी. दिस इज फ्रॉम हेयर एंड नाउ एंड दिस इज अ पैक ऑफ टू सॉलिड राउंड नेक टी शर्ट. सो इफ यू आर गेटिंग टू टी शर्ट्स फॉर 524 रुपीज आई थिंक इट्स अ वेरी गुड प्राइस पॉइंट एंड दीज आर वेरी बेसिक. आई थिंक हर किसी के पास कुछ सॉलिड टी शर्ट्स इन कलर्स लाइक ब्लैक वाइट रेड येलो ये सब होनी ही चाहिए क्योंकि इट्स वेरी इजी टू स्टाइल देम. आप इनको मल्टीपल वेज में स्टाइल कर सकते हैं. इनका टी शर्ट्स का मटेरियल काफ़ी सॉफ्ट काफ़ी कंफर्टेबल है. आई वेयर दीज फॉर माई जिम और मुझे बहुत कंफर्टेबल रहता है इनमें.
and I got these in L, or I think these are like a good fit for a t-shirt. I wish ki aise pack of two mein aur sare alag alag colors mein bhi hote. I would have definitely purchased them, but mujhe sirf in dono colors mein hi mile. So yeah, I definitely again recommend you to get these. Agar aap college going ho to fir to ye aapke liye kafi zyada acha hai. You know, these are perfect anyways. आप इसको कॉलेज में पहन सकते हो, ऑफिस में पहन सकते हो, आप इसको अपने नाइट टाइम में पहन सकते हो, और लाइक मी यू कैन वेयर दिस फॉर यू नो वर्किंग आउट. नेक्स्ट आई गॉट दिस टी शर्ट अगेन फ्रॉम मोडा रैपिडो, एंड आई थिंक आपने ये मेरी एक वीडियो में टी शर्ट देखी होगी, बिकॉज आई ऑर्डर दिस अ फ्यू लाइक वीक्स अगो, फिर मैंने वो वीडियो बनाई थी. सो दिस इज ऑफ वाइट प्रिंटेड राउंड नेक टी शर्ट फ्रॉम मोडा रैपिडो. आई गॉट दिस फॉर 469 rupees. Again, a very good price point. I got this in S क्योंकि ये काफ़ी loose और oversized look के लिए बनी हुई है, but मैं थोड़ा सा fitted चाहती थी इसको, इसलिए I got it in S. आप हमेशा जब भी कुछ खरीदो तो size chart ज़रूर देखें. Don't just go for the size that you usually wear. Like I usually wear either M or L in my tops and t-shirts from Myntra. So I really like the color combination, white, red, और ये black काफ़ी अच्छा लग रहा है. नेक में यू दिस ब्लैक स्ट्रिप ऑल ओवर, एंड देन स्लीव्स रेड कलर की है, बाकी इट्स ऑल वाइट. इट ऑल्सो सेज केओस राइट हेयर. काफ़ी कैमोफ्लाज सा हो रहा है क्योंकि वो क्रीम कलर से लिखा हुआ है. नेक्स्ट इज अनदर परचेज फ्रॉम मोडा रैपिडो. इट्स अ येलो सॉलिड राउंड नेक टी शर्ट, एंड यू कैन ऑलरेडी सी कि मैं कितनी ऑब्सेस्ड हूँ विद येलो. आई थिंक आई हैव 3 टॉप्स और टी शर्ट्स फ्रॉम येलो इन दिस हॉल ओनली. सो या दिस इज़ अ राउंड नेक टी शर्ट. ये काफ़ी फिटेड है. इसका जो फैब्रिक है ये बहुत सॉफ्ट है, और इस टाइप के फैब्रिक नॉर्मली आपकी बॉडी को काफ़ी हग करते हैं. दिस इज नेवी ब्लू लाइनिंग ऑन द नेक एंड द स्लीव. बाकी ये येलो सॉलिड है. नाउ एज अ सेट बिफोर, सॉलिड टी शर्ट्स आर अ क्लोजेट असेंशियल, एंड डेफिनेटली यू शुड गेट 4-5 कलर्स में एटलीस्ट कुछ सॉलिड टी शर्ट्स. सो या दिस इज द नेक्स्ट वन. Now last but definitely not the least is a t-shirt that I got from Forever 21. Now this is not for under 500. I got this for 585 rupees. But getting a t-shirt for 585 from Forever 21 is like a good deal in itself. So this is what it looks like. It's a band t-shirt. It's from the band Aerosmith. And this is like very big and oversized. Now this one is in charcoal grey color. Color मुझे बहुत अच्छा लगा. And then this has this big cut out detailing in the neck. Of इसके ऊपर से there is this thing with eyelets on it. So ये काफ़ी different है. And I was eyeing this for a long time, and then I saw this in sale, and I immediately bought it. क्योंकि you know, getting a t-shirt like this for 580 something rupees is a big deal. Now again, this cutout detailing runs very deep, so iske andar you'll need to wear something. You can wear a cute bralette or a spaghetti, kuch bhi aap iske andar pehen sakte ho. If a t-shirt is of a good quality, to uska jo material hai na wo hamesha thoda thick rehta hai. So this is of that material, soft hai, thick hai. This cutout detailing, I love this choker wala detailing on my t-shirts. I have this DIY video on my channel jisme maine apni ek t-shirt mein aisa choker detailing banaya hua hai, and I've shown you how to DIY it yourself, so you can definitely check that video out. And with this we come to the end of this video. I hope you liked it. I hope aapko jo maine t-shirts wagera dikhayi hai wo sab pasand aayi hongi. And if you want to buy anything, so I'll mention all the links in the description bar. I hope you liked this video. If you liked it, then give it a big thumbs up. Don't forget to subscribe to my channel. Please, please subscribe to my channel. I cannot stress on this enough. Ki please subscribe kariye, and comment down below. Tell me ki how did you like my new haircut? And if you have some styling tips for me for styling these bangs, then please tell me. And don't forget to subscribe, share my channel with all your friends, and I'll see you in my next video. Until then, keep smiling. Bye.